السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تعالى في الكتاب المجيد والفرقان الحميد: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. محترم حضرات، آج کا ہمارا عنوان ہے خلیات انسانی کی حیرت ناکیاں. اس سے قبل ہم ایک ویڈیو پیش کر چکے ہیں جس میں خلیوں کی بنیادی معلومات ہم نے فراہم کی تھی، لیکن آج ایک ایسی کائنات کے بارے میں ہم ذکر کرنے والے ہیں، ایک ایسی دنیا، ایک ایسا ورلڈ جو اتنا حیرت ناک ہے، اتنا حیرت انگیز ہے، اور اس میں جو خدام ہیں یعنی خلیات، اس کے جو ورکرز ہیں وہ اتنے متحرک، اتنے نشیط اور اتنے فعال ہیں کہ مسلسل بغیر خطا اور بغیر نسیان بھول چوک کے اپنے کام کو انجام دے رہے ہیں، اور وہ ہیں خلیات انسانی، ہیومن سیلز، انسان کی شاریرک کوشکائیں. میں اس وقت آپ سے مخاطب ہوں اور تسلسل کے ساتھ، روانی کے ساتھ یہ خلیات جو ہیں آپ کے جسم کے خادم بن کر اپنے فرائض کی انجام دہی میں مسلسل مصروف ہیں. آپ میرے اس بیان کو سن رہے ہیں اور آپ کی نظریں اس اسکرین پر ہیں، لیکن خلیات جو ہیں، آنکھوں کے خلیات مسلسل اپنا کام انجام دے رہے ہیں، اور میرے اس منظر کو اور میری اس خطابت کو محسوس کر رہے ہیں اور اس کی پوری عکاسی کر رہے ہیں، اور آپٹک نرو جو ہیں وہ پہلے اسپائنل کارڈ اور اس کے بعد برین کے اندر میں پورا منظر پیش کر رہی ہیں، یعنی ایک پورا نظام جو ہے کام کر رہا ہے. اور اس حادثے کو، اس قوت کو ہم کہتے ہیں قوت باصرہ یا درش اندریے، ہندی میں کہتے ہیں درش اندریے، یعنی درش کو دکھانے والی اندریے، ایسی قوت حاسدہ جو منظر دکھاتی ہے. تو اس سسٹم کی تمام خلیات جو ہیں مسلسل پیہم ہماری پوری منظر کشی آپ کی نظروں میں پیش کر رہے ہیں. اب پورا ویڈیو آپ کی نظروں میں بن رہا ہے. یہ اللہ کے عظیم ترین خادم ہیں، مسلسل پیہم ہیں. آپ کو خبر تک نہیں کہ پورا منظر جو ہے آپ کے بن چاہے، آپ کی خواہش نہیں ہے، لیکن آٹومیٹیکلی انسیزنگلی مسلسل پیہم جو ہے پورا منظر آپ کے ہاں بن رہا ہے. اور یہ خلیات ویژن جو ہیں، یعنی منظر کشی والے خلیات جو ہیں، اللہ نے متعین کر رکھے ہیں جو مسلسل آپ کو یہ منظر دکھا رہے ہیں. اور اس وقت آپ اس خطاب کو سننے کے وقت میں سانس بھی لے رہے ہیں، یعنی سانس لینے والی کوشکائیں جو ہیں، یعنی یہ جو قوت کون سی ہے، یہ قوت ہے آپ کی جو قوت جو ہے، ایک ہے گھنیندریے یعنی بو کو محسوس کرنے والے قوت، یا سانس کے لیے اندر ہوا لینے والے قوت، ہم جس کو کہتے ہیں گھنیندریے. یہ مسلسل اور پیہم جو ہے اپنی خدمات انجام دے رہی ہیں. ناک اور گلوٹس اور گلٹ اور بکل کیویٹی کی تمام خلیات جو ہیں مل کر سانس لے رہے ہیں. آپ سانس لے رہے ہیں، یعنی منظر کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ آپ کا عمل تنفس بھی، شوشن کریا بھی مسلسل مصروف ہے. یہ ریسپریٹری سسٹم جو ہے، پیہم جو ہے، کار فرما ہے، متحرک ہے اور فعال ہے، اور آپ کو خبر نہیں. لیکن ہوا کا اندر آنا اور ناک سے اس کا ایئر کنڈیشن ہو کر اندر جانا، اور پھیپھڑے کی تمام خلیات جو ہیں اس ہوا کی آکسیجن کو ہیں جذب کر رہے ہیں، اور ہیموگلوبن جو ہے آکسی ہیموگلوبن بنا کر کے اس آکسیجن کو جذب کر رہا ہے، اور دل میں جا کر کے وہاں سے پورے تمام خلیات جو ہیں، بلڈ سیلز جو ہیں، جو خود آپس اپنے آپ میں خلیہ ہیں، یہ پہنچتے ہیں جسم کے تمام اعضاء میں، اور وہاں جا کر کے وہاں کی تمام خلیات جو ہیں مسلسل مصروف ہو جاتے ہیں، اور وہاں کی بلڈ کیپلریز جو ہیں، خون کی مہین مہین کوشکائیں جو ہیں، بلڈ کیپلریز جو ہیں، وہ آکسیجن کو جذب کرتی ہیں اور جسم کے ان خلیات کو پہنچاتی ہیں. یہ نظام تنفس جو ہے، شوشن کریا،
रेस्पिरेशन जो है ये भी तमाम खुलियात जो है इस सिस्टम के इस वक्त काम कर रहे हैं। आप मेरा खिताब सुन रहे हैं और मेरे हाथों में रूहुल ऊद ब्लैक ऊद की खुशबू है जो मैं लगा करके आया हूँ। ये घ्राणेन्द्रिय जो है यानी सूंघने की कुवत, कुवत शामा जो है मुसलसल पैहम जो है तमाम बाहर की दुनिया की खुशबू या बदबू को आपके कान नाक के जरिए अंदर पहुंचाती है और नाक की तमाम सेल्स जो हैं घ्राणेन्द्रिय जो है यानी कुवत शामा के से मुतालिक तमाम खुलियात जो हैं मुसलसल पैहम खुशबुओं को और बदबुओं को आपके दिल में या पहले स्पाइनल कॉर्ड में और वहाँ से ब्रेन को पहुँचा रहे हैं और ब्रेन की तमाम खुलियात फैसला कर रही हैं कि ये खुशबू रूहुल ऊद की है, ब्लैक ऊद की है, ये खुशबू गुलाब के फूल की है, ये खुशबू चमेली के फूल की है। इस तरीके से तमाम निज़ाम जो है नाक के खुलियात का काम कर रहा है। आप मुझे समाज फरमा रहे हैं, आप मुझे सुन रहे हैं, लेकिन मुसलसल अमल हज़्म जो है यानी डाइजेस्टिव सिस्टम जो है अपना काम कर रहा है। जो खाना मैंने खाया है, जो खाना आपने खाया है, मुसलसल पैहम रवा दवा है, वो पूरा निज़ाम कार फरमा है। दांत जो आपके खाने को पीस चुके थे वो खाना अंदर गया और आपके मेदे में अंदर गैस्ट्रिक जूस ने उस खाने को जो है महीन किया, तमाम जरासीम को मारा और ज़ुबान के नीचे के जो जरासीम हैं उन्होंने आपकी सब्जी के साथ मिलकर नाइट्राइट को नाइट्राइट में चेंज कर दिया और नाइट्राइट जो है आपके थूक आपके सलाइवा से मिलकर आपके पेट में जाकर इस वक्त जरासीम को मारने में मसरूफ है। यानी एक जिस्म है, एक लम्हा है, एक वक्त है, लेकिन मुसलसल कुवत बासिरा काम कर रही है, कुवत शामा काम कर रही है घ्राणेन्द्रिय और कुवत समाअत जिसको बोलते हैं कुवत सामिआ यानी श्रवणेन्द्रिय यानी सुनने वाली इंद्रियां मुसलसल काम कर रही हैं। कान अपना काम कर रहा है, मैं खिताब कर रहा हूँ और कान के सेल्स जो हैं, कान की कोशिकाएं जो हैं मुसलसल इन आवाज़ों को अंदर पहुंचा रही हैं स्पाइनल कॉर्ड में और वहां से ब्रेन में, और ब्रेन में वो हिस्सा मौजूद है जो तर्जमा कर रहा है, जो आवाज़ को पहुंचा रहा है उसी कुवत के साथ, उसी जेरो बम के साथ जिस तरह मेरी खिताबत आपके सामने है। कान भी मसरूफ है यानी कुवत बासिरा, कुवत शामा और कुवत सामिआ मुसलसल पैहम इसके खुलियात जो हैं आपकी खिदमत में अपना काम अंजाम दे रहे हैं। अगर मैं अपने ज़बान में कोई शह रखता हूँ, शहद रखता हूँ या कोई फूल की पंखुड़ी रखता हूँ, फौरन ज़ुबान के तमाम सेल्स जो हैं, तमाम खुलियात जो हैं इस जायके को दिमाग में पहुँचाते हैं और जायके से मुतालिक ज़बान की लिंगुअल आपकी लिंग्विस्टिक सेल्स जो हैं, ज़बान की सेल्स जो हैं मुसलसल काम करती हैं और फैसला और दिमाग जो है फैसला करता है कि ये फला चीज़ जो है रसगुल्ला है या मिठाई है या इमली है या खटाई है या फिर कोई शहद है। यानी स्वाद की इंद्रिय जो है, स्वाद इंद्रिय जो है स्वाद को का फैसला कर रही है, ज़ुबान अपना काम कर रही है। मैंने अभी अपने सर को छुआ तो सर ने फौरन हमारी जो सेल्स हैं, हमारी उंगली की जो सेल्स हैं वो तो फौरन खबर देती हैं कि ये टोपी है, इसकी नरमी जो है फौरन पहुंचती है और ब्रेन फैसला करता है। यानी अल्लाह ने इंसान की खाल की जो कोशिकाएं हैं, सेल्स हैं, उसमें भी हुकूमत दे दी है, मुसलसल बेदार है, कभी उसको नींद नहीं आती है। अल्लाह ने के पैदा करदा जिसमें इंसानी के इन तमाम खुलियात को मुसलसल रमा दमा रहना पड़ता है, मुसलसल पैहम जो है मसरूफ रहना पड़ता है। मैंने कोई शय कुछ हुआ उसकी सख्ती, उसकी बरूदत, ठंडक या उसकी गर्मी फौरन उंगलियां महसूस कर लेती हैं और ये है इस पर स्पर्शेंद्रिय यानी कुवत लामिसा छूने की कुवत। अल्लाह ने उंगली में और इंसान की खाल में, जिल्द में, जिसको हम इस पर स्पर्शेंद्रिय कहते हैं यानी कुवत हिस्से कुवत लामिसा ये फौरन अमल में आती है। हम जैसे ही गर्म चीज़ छूते हैं या ठंडी चीज़ छूते हैं तमाम सेल्स जो हैं
आमन्ना वसद्दकना कहकर अपने काम में मसरूफ हो जाती हैं, लब्बैक कहकर मसरूफ हो जाती हैं और ये भी अपना काम अंजाम देती हैं। हम कुछ सोचते हैं तो दिमाग इंसानी मुतहर्रिक और फ़ाल हो जाता है और ये तमाम सेल जो हैं इनको कोई खबर नहीं, ये सेल जो है नहीं जानती हैं जिस सेल को इन तमाम खुलियाती जिस्मों को अल्लाह ने हुक्म दे दिया है, अल्लज़ी क़द्दरा फ़हदा, उसने मादे को मुज़य्यन किया, उसमें तमाम उसकी खसूसियात को और सलाहियतों को इस्तेदादात को अल्लाह ने वदियत किया और तमाम मादी अशिया और तमाम मादी हवासे खमसा जो हैं बेहम दवा रवा रवा हो गए और उसमें कोई गलती नहीं करते। हमारे खुलियात जो काम दिया गया है उसको अंजाम देते हैं, उसमें कोई कोताही नहीं करते हैं और जो काम उनको दिया गया है वही काम अंजाम देते हैं, कोई दूसरा काम नहीं करते हैं और काम से इनकार भी नहीं करते। इंसान को अल्लाह ने नेक अमाल का हुक्म दिया, इंसान खताएं करता है लेकिन ये मजबूर सेल्स हैं जो हुक्म दिया गया है उसे बजा लाना है और जिससे मना कर दिया है इनको मान जाना है। एक भी सेल जो है कोई गलती नहीं करती है, ये सेल जो है इंजीनियर भी होती हैं। जी हाँ, ये सेल जो है जिसम के अंदर में पूरा निज़ाम जो है अपने पेशे नज़र रखती हैं, कोई गलती होती है फौरन हाइपोथैलेमस को हुक्म होता है कि यहाँ पर ये ख़ता हो गई और हाइपोथैलेमस जो है एक अजीब शान इंजीनियर की तरह जो है उसकी इसलाह कर देता है। अगर कहीं केमिकल कम पड़ गए हैं तो फौरन जिसमें कि ये खलियात केमिकल निकालते हैं, हार्मोन निकालते हैं और वो हार्मोन और वो केमिकल जिसमें कि उन खलियात में पहुँच जाते हैं खलियात में जहाँ उनको तलब किया गया है। और आपको मालूम है कि खुलियात जो हैं जिंदा और जावेद नहीं है। जी हाँ, ये जिंदा तो हैं, इनमें जान तो है, इनमें ब्रेन नहीं है, इनमें नर्वस सिस्टम नहीं है, इसमें हादसा नहीं है, इनमें कुव्वत फैसला नहीं है, इनमें सेंसिबिलिटी नहीं है, इसमें कुव्वत फहम नहीं है, इनमें फरासत नहीं है, लेकिन ये बेफरासत बेफहम कम फहम और जहन से खाली, ब्रेन से खाली, एहसास से खाली तमाम खुलियात अपना काम अंजाम दे रहे हैं। दुनिया के कोई साइंटिस्ट और कोई माहिर कीमिया और कोई माहिर फिजिक्स जो है अपने कामों को अंजाम नहीं दे पाता। इन खुलियात ने साइंस नहीं पढ़ी, फिजिक्स का इल्म हासिल नहीं किया, केमिस्ट्री नहीं पढ़ी, इंजीनियरिंग नहीं पढ़ी, लेकिन ये तमाम काम उनसे बेहतर तरीके से अंजाम देते हैं। अगर कोई आदमी रेगिस्तान में फंस जाए और पानी न मिले उसको और मरने के करीब हो जाए या पसीने में उसका पूरा पानी निकल जाए और मौत के करीब पहुंच जाए तो हाइपोथैलेमस हुक्म देता है पिट्यूटरी को और पिट्यूटरी हुक्म देती है किडनी को कि इंसान मरने वाला है, पानी खत्म हो चुका है, उसका पेशाब जो है उसके खून से जो पानी निकला था, जो पेशाब बन गया था, उस पेशाब से पानी को खींचो और वो तमाम सेल जो हैं मसरूफ हो जाते हैं और पेशाब को खींच करके उस पेशाब के पानी को जो है प्योर करते हैं और प्योरीफिकेशन करने के बाद में खून में शामिल करते हैं और इस तरीके से खून में जो पानी की मकदार कम हो गई थी वो पूरी हो जाती है। इंसान कुछ वक्त के लिए मरने से बच जाता है, इस बीच में जिंदगी का अहतमाम कर लेता है। ये कौन है ये हाइपोथैलेमस? इसमें ब्रेन नहीं, इसमें एहसास नहीं, इसमें नर्वस सिस्टम नहीं, इसमें फहम नहीं, लेकिन इसको कैसे मालूम पड़ गया कि इंसान का पानी कम पड़ गया है, वो मरने वाला है? ये खुलियात की करिश्मा साजी है, ये खुलियात के करिश्मे हैं। अल्लाह ने इन खुलियों को, अल्लाह ने इन मादी चीज़ों को हुक्म दे दिया है, चल पड़ो। कद्दरा, अल्लाह ने उसमें खसूसियत को वदियत कर दिया और कहा चलो, और तमाम मादे चल पड़े। इनके पास ब्रेन नहीं है और बग़ैर शऊर इन तमाम कामों को अंजाम देने का अमल दलील है अल्लाह के वजूद की। ये वजूद की दलील है जो अल्लाह के मुनकर हैं, अल्लाह के इनकार करने वाले हैं, स्केप्टिक हैं, मुतशक्किक हैं, उन्हें सोचना चाहिए कि एक बेशऊर मादा ये शऊर कहाँ से लाया कि इंसान मरने को है और हाइपोथैलेमस ने पिट्यूटरी को और पिट्यूटरी ने किडनी को और किडनी ने अंदर से पूरे पेशाब को खींच लिया, उसके पानी को प्योर किया और खून में शामिल कर दिया। अल्लाह हू अकबर। इस सेल को खबर होती है कि इंसान के फला मकाम पर इतने खुलियात, इतने आरबीसी, इतने डब्ल्यूबीसी खत्म हो चुके हैं। इस स्टेम सेल उतने ही गिन करके, उतने ही न कम न ज़्यादा, उतने आरबीसी डब्ल्यूबीसी पैदा करती है और वो खून में शामिल कर देती है और खून में वो खुलियात, वो स्टेम सेल जो हैं आते हैं बह करके
और उसी मकाम पर जाकर पैवस्त होते हैं। इस इन बेशऊर मादी चीज़ों को, इन खुलियात को, इन स्टेम सेल्स को और हाइपोथैलेमस के एडीएच हार्मोन को किसने शऊर दिया? इनमें शऊर नहीं, इनमें ब्रेन नहीं, लेकिन अल्लाह का की वदियत करदा तालीम है, अल्लाह का दिया गया हुक्म है। अल्लज़ी कद्दरा फहदा, अल्लाह ने इन मादी चीज़ों में इन खसूसियात को, इन तालीम, इन सलाहियतों को वदियत कर दिया और ये काम कर रहे हैं। ये तो दलील है परवरदिगार आलम के वजूद की। जो अल्लाह के मुनकर हैं उन्हें गौर करना चाहिए कि मादे में तरतीब पैदा हो सकती है, लेकिन मादे में शऊर कहाँ से आया? आलमुल गैब तो सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। ये आलमुल गैब कैसे बन गए? ये आलमुल गैब नहीं है, ये अल्लाह के अहकाम के पाबंद हैं। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए कि हम अल्लाह के वजूद के दलाइल अब्राहीम और शवाहिद को समझें और जो मादा परस्त हैं उनको समझाएं। हजरात, गुजारिश है कि आप सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाएँ और शेयर करें। सलाम।